मैंने लिखा था कि यूं यूं थक कर बैठोगे तो कैसे आंख मिलाओगे, यूं थक कर बैठोगे तो कैसे आंख मिलाओगे, इस कायरता से कैसे युद्ध जीत पाओगे, इस कायरता से कैसे युद्ध जीत पाओगे। उठ धनुर्धर उठा धनुष, लेकिन सिर्फ उठने मात्र से तुम विजय नहीं पा जाओगे, लेकिन सिर्फ उठने मात्र से तुम विजय नहीं पा जाओगे। भूख प्यास को त्यागो तुम, व्यर्थ समय गवाना त्यागो तुम, व्यर्थ समय गवाना त्यागो तुम, तभी जंग के लिए तैयार हो पाओगे। ये सरल जीवन नहीं समर भूमि है। समर का मतलब होता है युद्ध। ये सरल जीवन नहीं है, ये सरल जीवन नहीं है, ये समर भूमि है। अगर वीर योद्धा की तरह लड़े, अगर वीर योद्धा की तरह लड़े तो कसम भारत माता की, जरूर युद्ध जीत जाओ।